जंगल की सबसे खतरनाक आवाजें जो अगर आपको सुनाई दे तो तुरंत वहाँ से भाग जाना, नहीं तो कभी नहीं भाग पाओगे। सबसे पहले अगर आप किसी जंगल में घूमने गए हो और आपको ये आवाज सुनाई दे तो तुरंत जितना दूर हो सकता है वहाँ से भाग जाओ, क्योंकि ये एक शेर की आवाज थी जो कि काफी भूखा और खतरनाक है, जो शिकार की तलाश में इधर उधर भटक रहा है। और अगर उसने आपको देख लिया खत्म। नंबर 2, अगर आप किसी घने जंगल में घूम रहे हो और आपके आसपास कोई वाटर सोर्स हो और तभी आपको ये आवाज सुनाई दे तो तुरंत वहाँ से जितना दूर हो सकता है भाग जाओ, क्योंकि ये एक क्रोकोडाइल की आवाज थी जो आपको कभी भी कच्चा चबा सकता है। नंबर 1, अगर आप घने जंगल में घूम रहे हो और आई होप कि आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से कहीं मत भागना, क्योंकि ये एक पेड़ की आवाज थी जो हवा से हिलने पर आवाज कर रहा है। वैसे आपका फेवरेट जंगल कौन